कमेंट है जी, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर, मुझे जस्ट नाइट में कफ होती है और कफ वेट टाइप है और इसकी वजह से चेस्ट में पेन होता है और सांस भी मुश्किल हो जाती है। काइंडली ये सिम्टम किस तरह की कफ की हैं? देखिए रात के टाइम अलामात ज़्यादा होना जिसके अंदर सांस फूलना, खांसी होना, एक तो नॉकटर्नल सिम्टम एस्थमा की होती हैं। नंबर 2 एलर्जिक राइनाइटिस यानी नाक की एलर्जी, क्योंकि नाक फ्रंट से यहाँ खुला है और पीछे से यहाँ पे है। जैसे ही हम लेटते हैं तो रात के वक्त पोस्ट नेजल ड्रिप यानी गले में केरा बढ़ जाता है जिसकी वजह से कफ होती है। एंड नंबर 3 रिफ्लक्स का प्रॉब्लम, वो लोग जिन लोगों को स्टमक का प्रॉब्लम है और वो जैसे लेटते हैं तो स्टमक के कंटेंट गले की तरफ आते हैं, इसकी वजह से भी कफ होती है। ये 3 बड़ी रीजन है। इसके अलावा छोटे छोटे और भी प्रॉब्लम हो सकते हैं। सो अगर आपको ये सिम्टम रह रही हैं तो एक दफ़ा पल्मोनोलॉजिस्ट से ज़रूर रब्ता करें।